अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपके लिए लाए हैं न्यू गेम। गेम ये है कि जैसे कि मैं बैठा हूँ यहाँ चेयर पे, मेरे पीछे रिजवान भाई खड़े हैं। ये कोई भी चीज़ उठाएंगे, मैंने यस और नो में जवाब देना है। अगर मैं यस करूँगा तो वो चीज़ मुझे मिल जाएगी, चाहे वो जो चीज़ भी हो। अगर नो करूँगा तो वो मेरी अपनी किस्मत, वो चीज़ रिटर्न हो जाएगी। ठीक है जी। ओके जी, टाइम ज़ाया किए बगैर हम गेम करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले शौकत साहब से पूछा जाएगा कि यस या नो, यस या नो। लेकिन मुझे पता है मेरे साथ कोई अच्छा नहीं होने वाला, तो हमने आप लोगों को एंटरटेन करना है, तो मैं यस में जवाब दूंगा। ओ शिट यार, शौकत साहब बड़ा जुल्म हुआ आपके साथ। मुझे पता है यही कुछ होता है। ना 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 ना, अभी आप बैठे रहे, अभी बहुत बारी है आपकी, अभी बहुत बारी है। अच्छा देखिए, हर टाइम कोई बुरी चीज नहीं होनी चाहिए, चीजें चेंज होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल चेंज है। मैंने अपने ऑडियंस को एंटरटेन करना है, तो मैं हमेशा यस में जवाब दूंगा। यस में क्यों जवाब देंगे आप? यस में क्यों देंगे? अच्छा चलो जी, अब नेक्स्ट बारी यस या नो। लेकिन ये गलत होता है। यस या नो। अब आप मेरा मुंह धोना चाहते हैं? यस या नो। मेरा मुंह धोना चाहते हैं? यस या नो। यस। ओके, आपको बिस्किट मिलता है सर। चलो यस या नो। चलो जी, यस में करते हैं सर। पिज्जा स्लाइस आपके तो प्रकाश हो गए सर। एक बारी अभी और भी है, टेंशन ना लें। अभी बहुत बहुत बारियां हैं, बहुत बारियां हैं आपकी, बहुत सारी बारियां हैं। बहुत सारे क्या मतलब? यस या नो। नो। ओ बच गए आप, बहुत अच्छी किस्मत थी आपकी, बहुत अच्छी किस्मत थी आपकी, आप इस दफा बच गए हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट आपको हम यस या नो। लेकिन बार बार पानी नहीं उठाना चाहिए। ठीक है, नो करता हूँ मैं। क्या बात। यस या नो। मेरे ख्याल में मुझे जो चीजें मिल गई हैं बहुत है। नो। ओके चलिए जी नेक्स्ट। खान शहर की बारी, कोई अच्छी चीज लेके आते हैं। यस या नो। देखते हैं, पहले तो बोलते हैं यस। आप देखिए यस, कितनी अच्छी चीज आपको मिली। आप 2 साल से नहाए नहीं, हमने आपको नहला दिया। यस या नो। नो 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 वाकई। ओके यस या नो। यस। आ जाओ सर, आ जाओ। आप चिली सॉस पिए जरा, आपको पानी कहाँ से निकल रहा है? Stop it. Get some help. यस या नो। मुंह से बोल के, मुंह से। यस। ओके बोलने के कारण छोड़ दिए आप। आगे चलिए यस या नो। यस। ओके बिस्किट ले। इसके बाद ओके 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 यार, यस या नो। यस। ओके पिज्जा स्लाइस। बाकी अच्छा जी, यस या नो। नो यस या नो। नो यस या नो। नो पिज्जा स्लाइस खाने के बाद सारी बातें नो नो नो। यस या नो। यस। ओके बिस्किट। तो बहुत अच्छी है, यार तो काम भी बहुत अच्छा हुआ। यस या नो। नो
यस या नो? ओके। एक सही पीछे हो गया, तेरा नुकसान हो गया। यस या नो? नो। इधर स्लाइस है, रिवाइव कर दे। इधर तो ऐसे ही था। यस या नो? यस। चल जा, कुछ बाकी है। यस या नो? यस। Good. राव कैसा लग रहा है? Nice. ये सुनना, ये सुनना। तो इसके बाद तो सारी यस या नो? नो। ओके। नाम की चीज थी यार, ले लेता। यस या नो? यस। No! God, please, no! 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 यस या नो? यस। ओह यस। कहते नहीं था आप तो यस। यस या नो? आप इस बात में नो ही कहेंगे। नहीं नहीं, कुछ अच्छा भी होता है। बोलिए साहब। यस या नो? क्या बात है, पीछे भी यस या नो? नो। सारी नो करे हो कुछ भी। 3 आइटम का है कराओ। यस या नो? नो। यस या नो? अभी यस करोगे दोबारा। यस और नो। नो। गुड। क्या देखते हो? खुदा बख्शे। यस और नो। नो। गुड। मेरी आंखों में देगा थोड़ा सा। यस और नो। नो। आज तो कर देते हैं यस। पिज्जा स्लाइस आया किया हमने। कोई बात नहीं। खाना किस हमें मैदा खाना है, इसलिए हम मैदे पे जाएंगे सिर्फ। यस और नो। यस। थोड़ा अच्छे से। ये कम है। हाँ, शेफ साहब ने ज्यादा लगाया था। चलो जी, आपकी यस या नो? नो। गुड। ओके। यस या नो? नो। पीछे से आए, सीधा सीधा। मैं पीछे रखे ना सर। हर बात को नो नहीं करना है। यस या नो? नो। बड़ा खुश मसाला चार चार नो कर दिया। यस या नो? यस। आपने उस्ताद से गया वक्त नून आने सब मादी हो। अब हम यहीं पे गेम का इख्तिताम करते हैं, तो बच्चे को थोड़ा सा हिला भी देते हैं। अरे एक मिनट का प्लीज। बस ओके हो गया।